छींक रोकने से क्या होगा? अब देखो भैया, ये बात तो हर कोई जानता है कि छींक एक प्राकृतिक चीज है, पर फिर भी बहुत सारे लोग अपने दोस्तों के बीच में छींकने से कतराते हैं। पर ये बहुत ही खतरनाक साबित हो सकता है, क्योंकि छींक की स्पीड 150 से 160 किलोमीटर प्रति घंटे होती है, और ऐसे में अगर आप छींक को रोक लेते हैं तो उसका प्रेशर बाकी अंगों में फैल जाता है, जिस कारण से इंसान के कान के पर्दे फट सकते हैं, उसकी आंखों से खून आ सकता है, और बहुत सारे केसेस तो ऐसे भी देखने को मिले हैं जहां इंसान का दिमाग का नस फट गया हो और गले में छेद हो गई हो। पर ये बहुत ही खतरनाक होता है, और यही वजह है कि जब आप किसी को एक्सक्यूज मी कह के छींकते हैं तो वो इंसान आपको गॉड ब्लेस यू कहता है। पर एक रिपोर्ट ये भी कहता है कि लड़कियां धीरे छींकती हैं, तो वहीं लड़के